अल्लाह की बनाई इन पक्षियों की आवाजें सुनकर आप या तो हंसेंगे या डर के मारे भाग जाएंगे। नंबर 1, पीहा। इसकी आवाज को स्लो मोशन में करने पर ऐसा लगेगा जैसे कोई एम्बुलेंस या पुलिस की गाड़ी की आवाज हो। नंबर 2, व्हाइट बेलबर्ड। ये अगर किसी शहर में जाकर आवाज लगाया तो शहर के लोगों की रूह कांप जाएगी, क्योंकि इसकी आवाज बिल्कुल एक वार्निंग सायरन की तरह है। नंबर 3, कैसोवेरी, जिसकी आवाज बिल्कुल किसी रॉयल एनफील्ड जैसा है। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला है।